क्या आपको पता है कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों को मगरिब के टाइम बाहर निकलने से मना क्यों फरमाया है? प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मगरिब के वक्त अपने बच्चों को अपने करीब कर लो क्योंकि इस टाइम शयातीन फैल जाते हैं। एन आवर लेटर आप उनको फ्री कर दें और अल्लाह का नाम लेकर अपने दरवाज़ों को बंद करें और अपने बर्तनों को अल्लाह का नाम लेकर कवर करें। इसके पीछे हिकमत क्या है, रीज़न क्या है, क्यों मना किया गया है? मगरिब के टाइम शयातीन बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं और वो फैल जाते हैं और फितरतन बच्चे कमज़ोर होते हैं और वो अपनी हिफाजत नहीं कर सकते हैं ज़िक्र से, एंड दैट्स वाई बच्चे बहुत वर्नेबल होते हैं टुवर्ड्स द अटैक ऑफ शयातीन। और प्रॉफिट मोहम्मद